हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। सो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ द रेनफोर्समेंट। व्हाट इज द रोल ऑफ रेनफोर्समेंट इन कंक्रीट एंड हाउ इट इज चेंज द फेलियर बिहेवियर ऑफ द आरसीसी बीम। ओके, सो द ऑल प्रॉपर्टीज विल सी इन द टुडे क्लास। सो बिफोर मूविंग द टॉपिक, देर आर टू बेच विच एन अकेडमी हैज स्टार्टेड। That is one Evolve Batch 2022 that started on the 28th of December. This batch, इस बैच को स्टार्ट किया इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स ने, लाइक जसपाल सर, अनिरुद्ध सर एंड रेस्ट वन। एंड देर इज अनदर बैच, एसेंट बैच गेट 2023। टू ज्वाइन दिस बैच यूज द कोड BL10 बाई विच यू विल गेट द 10% डिस्काउंट इन द फीस। एंड ऑल्सो मेरा साथ भी रहेगा जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है, राइट। There is an academy compact program that occur every two, ever say second week of the month. So you can enroll this one. And the detail about the academy iconic program and this one is listen this. It's time to experience something glorious. An academy combat. Compete, crack, conquer. A challenging GATE contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you, An Academy Combat is the most competitive gamified contest for GATE till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. An Academy Combat. Register now. So this is all about the An Academy iconic program, and
This is all about me, myself, Babulal Jagir. I am faculty for GATE and ESE. Generally, I am dealing the complete structure package. So, to understand the concept in better way or in very simple method, then join an academy using the code BL10. Okay, there are two ways to join an academy. One is part of the plus, another is part of the iconic. प्लस के अंदर आपको डेली लाइव क्लासेज, क्रेज कोर्स, वीकली टेस्ट एंड डाउट सॉल्विंग सेशन रहता है. आइकॉनिक के अंदर यू विल बी अंडर द गाइडेंस ऑफ द एकेडमी टीम. ऑलरेडी इन वीडियो यू हैव सीन द डिटेल्स अबाउट द आइकॉनिक प्रोग्राम एंड दिस इज द फीस स्ट्रक्चर दैट इज फॉर 24 मंथ एंड द 12 मंथ. पर्सनली आई रिकमेंड दैट गो थ्रू द 24 मंथ प्लान. देर आर टू बेनिफिट्स ऑफ इट. वन, if you subscribe with the 12 month, then per month fees is higher than the 24 month price. ठीक है ना, इसका फीस ज्यादा रहता है इसके कंपैरिजन में. दूसरा, 24 मंथ का जो रहता है बेनिफिट आपको, वो ये रहता है कि भाई आप 2 साल में जो भी आपका एग्जाम होगा, जो भी पेपर जो आ रहे हैं, उसको आप फाइट कर सकते हैं और आसानी से अपियर कर सकते हैं. ठीक है ना. सो ऑब्वियसली बात है भी एक ऐसा तो नहीं कि एग्जाम 1 साल के अंदर नोटिफिकेशन निकाल के प्री इंटरव्यू मेंस सब कुछ करवा के जॉब दे देगा. ऐसा 12 महीने में एटलीस्ट इंडिया में तो नहीं होता है. इट टुक टू मच टाइम फॉर ऑल दिस प्रोसेस. सो इफ यू रियली वॉन्ट टू क्रेक द एग्जाम, देन 24 मंथ प्लान इज द मोस्ट बेनिफिशियल एंड दिस इज द आइकॉनिक वन. इन आइकॉनिक इफ यू सी द 24 मंथ प्लान, देन यूज दिस कोड BL10. आपको कोड जो यूज करना वो यूज करना, दैट इज द BL10. एंड दिस इज द कोर्सेस विच आई ऑलरेडी टेकन ऑन द यूट्यूब. देर इज अ कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर ऑन यूट्यूब इन जुलाई एंड नवंबर एंड दिसंबर आई टुक द क्रेश कोर्सेस ऑन स्टील एंड RCC. राइट नाउ वी आर इन कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स ऑफ द RCC. These are the special classes timing. So every day 8 to 9 p.m. I will be on a special class. So everyone can join the special class, get the benefits. Okay. So in the 8 to 9, generally right now I'm taking the PYQ of the steel and RCC and structural analysis. So you can join that one. This is my academy profiling. Everyone please follow it so you will get the message of the special classes which I planned for all of you. Okay, चलिए तो टॉपिक पे बढ़ते हैं. अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कशन किया था उसके अंदर हमारे पास में अगर मैं हेडिंग दोबारा अगर लिखता हूं तो हमारे पास में जो टॉपिक हुआ था दैट इज द डिजाइन ऑफ रेनफोर्स सीमेंट कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर. डिजाइन ऑफ रेनफोर्स सीमेंट कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर. ठीक है, तो ऑलरेडी हम लोग स्ट्रक्चर का डेफिनेशन देख चुके हैं, सीमेंट के बारे में जान चुके हैं एंड इन लास्ट फ्यू क्लासेस वी हैव सीन द कंप्लीट डिटेल अबाउट द कॉन्क्रीट. यानी कि अगर देखा जाए तो हम अभी इंट्रोडक्शन पार्ट के अंदर ही है और हमने इन तीनों वर्ड को सेपरेटली डिस्कस कर लिया है, सेपरेटली डिस्कस कर लिया है. अब अगर मैं आपको बात करता हूं दोस्तों कि भाई मेरे पास में ये वाला जो पैरामीटर है इससे अगर मैं कोई भी कंपोनेंट बनाता हूं, तो सीमेंट कंक्रीट से मैं कोई भी कंपोनेंट बनाता हूं, चाहे वो बीम हो, चाहे कॉलम हो या कुछ भी हो, तो वो कंपोनेंट आपका कहलाया जाएगा PCC, प्लेन सीमेंट कंक्रीट. वो क्या कहलाया जाएगा? PCC मेंबर, यानी कि प्लेन सीमेंट कंक्रीट मेंबर, सीमेंट कंक्रीट मेंबर. और प्लेन सीमेंट कंक्रीट मेंबर की अगर मैं बात करता हूं तो हम ये जानते हैं कि भाई ये जो होता है प्योर कंक्रीट होता है और इसके अंदर ये ओनली कंप्रेसिव लोड ले सकता है, टेंसाइल लोड लेने की पोजिशन में नहीं होगा. इट कैन टेक कंप्रेसिव लोड ओनली, इट कैन टेक कंप्रेसिव लोड ओनली, इट कैन टेक कंप्रेसिव लोड ओनली. ये ओनली कंप्रेसिव लोड ले सकता है, इसके अलावा और कोई लोड नहीं ले पाएगा. राइट, तो कंप्रेसिव लोड क्यों ले सकता है? बिकॉज इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ज्यादा होती है पीसीसी की बजाय टेंसाइल स्ट्रेंथ की. क्वेश्चन आता है कितनी ज्यादा होती है, तो ये 10-15% होती है टेंसाइल स्ट्रेंथ. अगर मैं टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करता हूं तो टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होता है वो 10-15% होता है किसका?
10-15% होता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ का, टेंसाइल स्ट्रेंथ इज अराउंड 10-15%, 10-15% ऑफ कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ऑफ कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। इट मीन्स अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कि भी मेरे पास में एक कोई पीसीसी से बीम बनाया गया है, पीसीसी से मैंने कोई एक बीम बनाया, सपोज करिए देर इज अ बीम और ये एक बीम बनाया गया पीसीसी से, जब इस पे लोड एक्ट करेगा, जब इस पे लोड एक्ट करेगा तो क्या होगा, लोड एक्ट करने से दोस्तों, जब इस पे लोड एक्ट कर रहा है तो लोड एक्ट करने से बीम क्या होगा, बेंट होगा, बीम जो है वो बेंट होगा। और बेंट होने से अगर देखा जाए, बीम जो है वो बेंट होगा, राइट, दिस इज द बेंट। तो जब बीम बेंट हो रहा है तो दोस्तों हम ये जानते हैं कि भी हमारे पास में जो कंक्रीट है वो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर वाला कंक्रीट किस में होगा, बेंडिंग कंप्रेशन के अंदर होगा, और कंप्रेशन में कंक्रीट स्ट्रांग है, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन जब मैं न्यूट्रल एक्सिस के नीचे वाले कंक्रीट में आता हूं जो कि बेंडिंग टेंशन में है, तो ये क्या होगा, बहुत जल्दी फेल हो जाएगा, बहुत जल्दी फेल हो जाएगा। तो अब यहाँ पे पॉइंट ये आता है कि भाई अगर हमने मान लीजिए यहाँ पे कोई एक क्रॉस सेक्शन लिया, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमने कोई भी एक क्रॉस सेक्शन लिया, इस क्रॉस सेक्शन के न्यूट्रल एक्सिस, इस क्रॉस सेक्शन पर अगर देखता हूँ तो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर तो मेरे पास में कंक्रीट किस में है, बेंडिंग कंप्रेशन में, कोई टेंशन नहीं, आराम से लोड ले सकती है। और न्यूट्रल एक्सिस के नीचे जो कॉन्क्रीट है वो किस में, बेंडिंग टेंशन के अंदर, वो किस में, बेंडिंग टेंशन में। तो अगर कोई भी पार्ट बेंडिंग टेंशन में है तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई वो जो है वो 10-15% फेल हो जाएगा। यानी कि अगर मैं इस सेक्शन पे लोड अप्लाई करूंगा तो जैसे टेंसाइल स्ट्रेस 10-15% पहुंचेगी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की, तो वो मेंबर को क्या कर देगा, फेल कर देगा। तो अगर ऐसे कहीं फेल होता है तो ये मेंबर, इस मेंबर की मैक्सिमम कैपेसिटी 10-15% तक की हो पाएगी, क्योंकि जब टेंशन में फेल हो गया तो पूरा सेक्शन ही फेल मानेंगे ना, राइट। इट मीन्स जो मटेरियल हम लगा रहे हैं उसको प्रॉपर तरीके से यूज नहीं कर पा रहे। तब ये सोचा गया कि भाई क्यों ने इस मेंबर को टेंशन के लिए भी तैयार किया जाए, मतलब पीसीसी जो मेरा है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट मेंबर जो है वो मेरा टेंसाइल लोड लेने की पोजिशन में भी रहे, ये सोचा गया। तो ये सोचा गया फिर इसको बनाया कैसे जाए, तो यहां पे एक वर्ड सोचा गया कि भाई अगर मैं यहां पे अगर हम देखें दोस्तों, मैं इसको दोबारा बना देता हूं, सपोज करिए दिस इज द बीम स्ट्रक्चर, दैट इज द बीम, this is the beam, this is the beam। अब अगर मैं आपको इसमें बोलता हूं कि भाई ये मेरे पास में क्या हो गया, न्यूट्रल एक्सिस हो गया, that is the न्यूट्रल एक्सिस, this is the न्यूट्रल एक्सिस, और इसके ऊपर अगर देखें तो ये हो जाएगा बेंडिंग कंप्रेशन में, ये हो जाएगा बेंडिंग कंप्रेशन के अंदर, और ये हो जाएगा बेंडिंग टेंशन के अंदर, बेंडिंग टेंशन के अंदर। तो ये सोचा गया कि जब इसके ऊपर लोड लगता है तो लोड लगने से इसमें क्या होगा, क्रेक अपीयर होगा। तो ये मान लो मेरे पास में क्रेक अपीयर हो गया कुछ ऐसे, सपोज करिए क्रेक अपीयर हो गया कुछ ऐसे, तो जैसे ये क्रेक अपीयर हुआ तो क्या हुआ दोस्तों, हमने बोला कि भाई यहाँ पे जो है वो कॉन्क्रीट फेल हो चुका है, यहाँ पे कॉन्क्रीट क्या हो चुका है, फेल हो चुका है, भाई क्रेक आने का मतलब फेल हो गया। तो अब ये पॉइंट आता है कि भाई जब मेरे पास में कॉन्क्रीट की, जब आप लोड लगा रहे हो, लोड लगाने से अगर सेक्शन लोड क्रेक अपीयर कर रहा है, तो क्यों ने कुछ ऐसा किया जाए कि भाई बीम के अंदर जब क्रेक अपीयर हो, ऑब्वियस बात है क्रेक तो अपीयर होगा ही होगा क्योंकि उसकी टेंसाइल कैपेसिटी 10-15% है। तो बीम के अंदर अगर क्रेक अपीयर हो रहा है और उस क्रेक की जगह जहां पे क्रेक अपीयर हुआ है वहां पे कोई ऐसा मटेरियल रेनफोर्स किया जाए, कोई ऐसा मटेरियल वहां पे लगाया जाए कि वो वहां पे टेंसाइल लोड ले सके। रिपीट कर रहा हूं कि भाई मेरे पास में क्या पॉइंट आता है कि भाई मैं इस जगह कोई ऐसा मटेरियल इंसर्ट कर दूं, इसको बोला जाता है रेनफोर्स कर दूं, ताकि इस क्रेक के ऊपर पूरा का पूरा टेंशन वो खुद ले ले।
तो अब यहां पे पॉइंट ये आता है कि सर हम कौन सा मटेरियल रेनफोर्स करें। तो सीधी सी बात है, तुम्हें वो मटेरियल रेनफोर्स करना होगा जिसकी टेंसाइल कैपेसिटी क्या होती है, ज्यादा होती है। तो अब टेंसाइल कैपेसिटी जो दी जाती है वो दी जाती है यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के द्वारा, राइट। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ अगर हम देखें तो मेरे पास में सबसे ज्यादा जो मटेरियल की स्ट्रेंथ होती है वो होती है CFRP, CFRP, कार्बन फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर। तो ये हो जाएगा मेरे पास में, दैट इज CFRP या GFRP, इन दोनों की स्ट्रेंथ लगभग लगभग बराबर रहती है, ठीक है ना। इसमें से एक की स्ट्रेंथ 420 मेगा पास्कल, 420 गीगा पास्कल, और एक की स्ट्रेंथ होती है 440 गीगा पास्कल, ठीक है ना। चलिए तो यहां पे अगर हम देखें तो मेरे पास में दो मटेरियल है जिसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है, CFRP और GFRP, बट ये बहुत ज्यादा कॉस्टली होते हैं, इसको जनरली यूज नहीं किया जाता है। देन मेरे पास में एक मटेरियल आता है जिसको हम बोलते हैं दैट इज द स्टील। स्टील का जो ई होता है वो ई हो जाएगा मेरे पास में, दैट इज ये हो जाएगा ई। स्टील का जो ई होता है वो होता है 200 गीगा पास्कल। एक होता है मेरे पास में मटेरियल एल्यूमिनियम जिसका जो ई होता है वो होता है 70 गीगा पास्कल। अब अगर मैं इन चारों मटेरियल को कंपेयर करता हूं तो मुझे क्या चाहिए, मुझे कोई भी अगर स्ट्रक्चर बनाना होता है तो वो मटेरियल चाहिए होता है जो साइट पे इजीली अवेलेबल हो जाए, कॉस्ट उसकी ज्यादा ना रहे, और जो रिक्वायरमेंट मुझे चाहिए वो सारे की सारी फुलफिल करे। दैट इज द पॉइंट, मीन्स मेरे पास में उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज्यादा होनी चाहिए, इजीली मार्केट में अवेलेबल होना चाहिए, कॉस्ट ज्यादा नहीं होनी चाहिए, और कॉम्पिटिबल होना चाहिए विद द कंपोनेंट। यानी कि मैं अगर कॉलम ले रहा हूं तो एक्सियल कंप्रेशन आ रहा है, बेंडिंग ले रहा हूं, फ्लेक्सर ले रहा हूं तो बेंडिंग टेंशन आ रहा है, इसके लिए वो सुटेबल होना चाहिए। तो यहाँ पे इन दोनों मटेरियल को अगर हम बात करें तो ये दोनों बहुत ज्यादा कॉस्टली है, इसलिए इसको यूज नहीं किया जाता। एल्यूमिनियम इसलिए यूज नहीं किया जाता क्योंकि इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होती है, बहुत जल्दी बकल कर सकता है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, स्टील को एज ए रेनफोर्समेंट यूज किया गया है, स्टील को एज ए रेनफोर्समेंट यूज किया गया है। तो यहां पे हम बोल सकते हैं दोस्तों, स्टील इज ए काइंड ऑफ रेनफोर्समेंट, स्टील इज ए काइंड ऑफ रेनफोर्समेंट, ना कि रेनफोर्समेंट इज ए काइंड ऑफ स्टील। ध्यान से सुनिएगा, हम लोग क्या बोल रहे हैं कि स्टील एक जो है वो टाइप ऑफ रेनफोर्समेंट है। रेनफोर्समेंट के तौर पे तुम जो है एल्यूमिनियम भी लगा सकते हो, CFRP भी लगा सकते हो, GFRP भी लगा सकते हो, लेकिन हम लोग यहाँ पे जो है स्टील को ही यूज कर रहे हैं। कारण क्या है, कारण ये है कि भाई एक तो इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ ज्यादा है, कॉस्ट कम है और इजीली मार्केट में अवेलेबल है, दूसरा कॉम्पिटिबल है विद द मेंबर के। एल्यूमिनियम को इसलिए यूज नहीं किया जाता बिकॉज इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होती है, बकलिंग ज्यादा होता है इसके अंदर, राइट, और ये डिफॉर्मेशन जो होगा वो बहुत ज्यादा होता है, इसलिए इसको यूज नहीं किया जाता। CFRP एंड GFRP इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है, बट इट कैन बट ड्यू टू द हाई कॉस्ट इसको यूज नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पे तुम्हारे पास में दिस इज कॉल्ड रेनफोर्समेंट, दिस इज कॉल्ड रेनफोर्समेंट, और यहां पे हमने रेनफोर्समेंट जो लिया है वो कौन सा लिया है, दैट इज द स्टील, दैट इज द स्टील। तो स्टील इज ए काइंड ऑफ रेनफोर्समेंट विच will take the tensile load at the crack. I am going to repeat my statement. Steel is a kind of reinforcement which take the tensile stress at the crack. ये क्या करेगा, क्रेक के ऊपर जितनी भी टेंसाइल स्ट्रेस आ रही है उसको ये बियर कर लेगा, उसको ये क्या कर लेगा, बियर कर लेगा। अब यहां पे कुछ पॉइंट आते हैं जो हमें थोड़ा डिस्कशन के लिए होता है। पॉइंट क्या है कि सर एक बात बताइए, मान लीजिए हमने जो है वो इस बीम पर लोड लगाते हैं, तो लोड लगाया तो हमारे पास में लोड जो आ रहा है वो बेंडिंग ऊपर लगेगा, यहां पे लोड लगता है, तो यहां पे लोड लगेगा तो कंक्रीट बीम ने जो है वो बेंड किया, बेंड करने से न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जो कंक्रीट है वो बेंडिंग कंप्रेशन में आ गया, नीचे बेंडिंग टेंशन में आ गया।
अब यहां पे एक सिंपल सा क्वेश्चन जो दिमाग में आता है वो क्या है, वो क्वेश्चन ये है कि सर अगर हम रेनफोर्समेंट नहीं लगाते हैं, सुनना ध्यान से दोस्तों, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर हम रेनफोर्समेंट नहीं लगाते हैं तो क्रेक अपीयर होता है, मान लेते हैं और सही भी है भाई, हमने फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ देखा था, जो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ के अंदर हमने क्या बोला था, एफ सी आर इज इक्वल टू 0.7 रूट एफ सी के, और हमने इसको क्या बोला था कि भाई ये कॉन्क्रीट की खुद की टेंसाइल बेंडिंग टेंसाइल रजिस्ट करने की कैपेसिटी है, ये कॉन्क्रीट की खुद की बेंडिंग टेंसाइल रजिस्ट करने की कैपेसिटी है। तो सर एक छोटा सा डाउट है वो ये है कि भाई हमने जब इसके अंदर रेनफोर्समेंट लगा दिया तो क्या सर ये उसी स्ट्रेस के ऊपर क्रेक अपीयर करेगा या फिर ये नहीं करेगा। अगर मैं आपको बोल दूं कि भाई मेरे पास पीसीसी की फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो है 0.7 रूट एफसी के हैं, तो आरसीसी मेंबर की फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ क्या होगी? मान लीजिए इफ यू आर पार्ट ऑफ द टॉपर, इंडिया के टॉप 10 के अंदर है गेट के अंदर या ईएससी के अंदर, और ऑब्वियस ही बात है सब्जेक्ट नॉलेज ऑलरेडी आपका चेक कर चुके हैं, कितना डिजाइन करना क्या होता है सारी चीज देख चुके हैं, इंटरव्यू के अंदर आपका अंडरस्टैंडिंग चेक किया जाता है कि भाई अगर आपने पढ़ा है सीखा है तो वो क्या रियल में ही जाना है या किताबी नॉलेज है। तो इस सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया गया कि द फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो है वो पीसीसी मेंबर का और आरसीसी मेंबर का सेम होता है क्या? इफ यस देन एक्सप्लेन इट, इफ नॉट देन व्हाई नॉट। सो आई विल राइट नाउ आई एम गिविंग यू द 1 मिनट, एवरी वन ऑफ यू प्लीज ट्राई टू आंसर, आई एम वेटिंग फ्रॉम आंसर फ्रॉम योर साइड, एवरी वन प्लीज ट्राई टू आंसर। सी विशाल, सी एफ आर पी का मतलब होता है कार्बन फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर, सी एफ आर पी का फुल फॉर्म होता है, सी एफ आर पी का फुल फॉर्म होता है कार्बन फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर, कार्बन फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर। कार्बन फाइबर रेनफोर्स पॉलीमर, और ये एक तरीके का रेनफोर्स मेंबर होता है जो मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है। हाँ जी, आप एवरीवन आंसर प्लीज, मेरा क्वेश्चन ये है, मेरे क्वेश्चन का आंसर दो, काफी लोग ऑनलाइन हो अभी, सो एनीवन प्लीज, आप लोग ऑलरेडी आरसीसी पढ़ चुके हो जान चुके हो, चाहे वो कॉलेज में हो चाहे यूट्यूब पे हो चाहे ईयर हो एनीवेयर, माई क्वेश्चन इज द फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ फॉर आरसीसी मेंबर एंड द पीसीसी मेंबर इज इक्वल और नॉट। ऐसा ही पैटर्न प्लस क्लास पे चलता है जब इसको पढ़ाया जाता है, जब इसको सिखाया जाता है। आप अच्छे से जानते हैं कि डिस्कशन अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना सीखे बिना इंटरेक्शन किए सब्जेक्ट नहीं सीखा जा सकता, ओनली मैटर डिलीवर किया जा सकता है जिसका एग्जाम के अंदर, जैसे अगर मैं आपको सीधा पॉइंट यहाँ पे बोल के आगे बढ़ जाता हूं तो आपका दिमाग वर्क नहीं करेगा। एनीवन, आई एम वेटिंग आंसर फ्रॉम योर साइड, एनीवन प्लीज आंसर, डजंट मैटर राइट और रॉन्ग, इट्स ओके। ओके, विशाल का आंसर है इक्वल। हाँ जी, एनीवन थोड़ा जल्दी करिए, लास्ट 30 seconds, आफ्टर दैट आई विल स्टार्ट द लास्ट 15 seconds।
डज नॉट मैटर, डिपेंड्स किस पे डिपेंड करता है विशाल? अरे भाई ओनली विशाल ही नहीं है क्लास में, और भी लोग हैं। चलो नहीं एक काम करो, आपसे दो ही मत फिर रहने दो, आप तो क्लास से बाहर ही चले जाते हो। चलिए चलिए विशाल, आप पहले आपका मैं आंसर दे देता हूँ। देखिए अगर आप क्लास से वॉकआउट कर रहे हैं क्वेश्चन पूछने से, तो मैं क्वेश्चन पूछना बंद कर देता हूँ, सीधा आंसर दे देता हूँ, है ना। चलिए आंसर दे देता हूँ मैं। विशाल ने आंसर लिखा है कि भाई सर ये इक्वल देता है, डज नॉट मैटर डिपेंड्स ऑन मटेरियल, डज नॉट मैटर डिपेंड्स मटेरियल। ओके चलो बात करते हैं। इसके अंदर क्या होगा दोस्तों कि अगर हम देखें तो मेरे पास में यहां पे एक पॉइंट आता है, वो पॉइंट क्या होता है? तो सबसे पहले इसको डिस्कशन करने के लिए हम लोग जो है एक छोटा सा एक क्वेश्चन पूछते हैं। दूसरा क्वेश्चन है वो ध्यान से देखिएगा, वो ध्यान से देखिएगा, देन यू विल गेट द आंसर डेफिनेटली, एंड इट विल बी इंटरेस्टिंग, इट विल बी इंटरेस्टिंग। मैं इस क्वेश्चन को होल्ड कर देता हूँ, होल्ड करने का मतलब है कि भाई इसका आंसर थोड़ी देर बाद में देंगे। अब पॉइंट दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये है, आप सबसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। दूसरा क्वेश्चन ये है कि भाई मेरे पास में मान लीजिए ये कोई एक बीम सेक्शन दिया है, एक दूसरा क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन एक साथ पूछ रहा हूँ ताकि आपको क्लियरली बन जाए। देयर इज अ क्वेश्चन, जहां पे हमने यहाँ पे स्टील दिया, यहाँ पे आपने जो है वो स्टील दिया। अब सुनना ध्यान से, तीन क्वेश्चन है, तीनों ही बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छे क्वेश्चन है, और इनका आंसर एक दूसरे से रिलेटेड है। क्वेश्चन ये है कि जब हमने यहाँ पे लोड लगाया, लोड लगा मेरे पास में ऊपर वाली कॉन्क्रीट पे, मेरा आप लोगों से क्वेश्चन ये है कि भाई हम लोग जब इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं, तो मान लीजिए स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व अगर हम ड्रॉ करें, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व हम ड्रॉ करें, तो कंक्रीट का जो स्ट्रेस होता है डायग्राम, वो डायग्राम बनता है कुछ ऐसा, स्टील का जो स्ट्रेस डायग्राम बनता है वो डायग्राम बनता है कुछ ऐसा। दैट इज द वन, ये हो जाएगा आपके पास में एच वाई एस डी स्टील, ये हो जाएगा दैट इज एच वाई एस डी स्टील, एच वाई एस डी स्टील, और ये हो जाएगा कॉन्क्रीट। तो अगर मैं किसी भी पर्टिकुलर एक लोड वैल्यू पे इसका अगर बिहेवियर देखता हूँ, किसी भी पर्टिकुलर एक लोड वैल्यू पे इसका अगर बिहेवियर देखूंगा तो क्या होगा? बिहेवियर देखेंगे तो मेरे पास में मान लीजिए ये कोई एक हमने बिहेवियर देख लिया एक पर्टिकुलर लोड वैल्यू पे, तो यहाँ पे स्टील ने अलग डिफॉर्मेशन दिया, स्टील ने अलग जो है वो एलोंगेशन दिया, स्टील ने अलग एलोंगेशन दिया, और कॉन्क्रीट ने अलग एलोंगेशन दिया, कॉन्क्रीट ने अलग एलोंगेशन दिया। नाउ मेरा पहला ही क्वेश्चन ये हो जाता है, ये हो गया तुम्हारे पास में कंक्रीट का, और ये हो गया तुम्हारे पास में दैट इज स्टील का। तो पहला ही क्वेश्चन ये हो जाता है कि दोस्तों जब आपने यहाँ पे लोड अप्लाई किया डब्ल्यू लोड, तो लोड अप्लाई करने से कंक्रीट में और स्टील में आप स्ट्रेसेस कैसे ट्रांसफर करोगे? लोड जो लगा वो कंक्रीट पे लगा तो कंक्रीट में स्ट्रेसेस आई, जब कंक्रीट में स्ट्रेस आई तो वो स्टील में कैसे चलेगी, स्टील में स्ट्रेसेस कैसे चली गई? ठीक है, क्यों ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा हूं? ये इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि मेरे पास में कंक्रीट का जो ई होता है वो आप जानते हैं दैट इज अ 5000 √FC के होता है, और स्टील का जो ई होता है वो आप जानते हैं दैट इज 2 × 10⁵ होता है, मेगा पास्कल दोनों का यूनिट है। तो क्वेश्चन ये आता है कि भाई जब आपने लोड लगाया, लोड लगाने से दो डिफरेंट स्ट्रेंथ का मटेरियल एक साथ रखा गया है, देन हाउ विल यू एंश्योर दैट द स्ट्रेसेस हैज बीन ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन कंपोनेंट टू अनदर कंपोनेंट, मीन्स कॉन्क्रीट के से स्टील में स्ट्रेसेस कैसे चली जाती हैं? व्हाइल वी नो दैट दे बोथ हैव द डिफरेंट ई वैल्यू एंड विल गिव द डिफरेंट एलोंगेशन विथ रेस्पेक्ट टू एनी लोड। विशाल आई होप यू आर ऑनलाइन नाउ, एंड दोज यू आर ऑनलाइन एवरी वन प्लीज ट्राई टू आंसर, दिस इज द रियल प्रैक्टिस बाई विच योर माइंड विल स्टार्ट टू वर्क टू थिंक अबाउट द न्यू क्वेश्चन।
दिस इज द पार्ट ऑफ द लर्निंग नॉट पार्ट ऑफ द टीचिंग और स्टडिंग। हाँ जी क्वेश्चन ये है कि कंक्रीट से स्टील में स्ट्रेसेस कैसे आ गई जबकि दोनों का ई अलग अलग है, कंक्रीट का ई अलग है स्टील का ई अलग है। दूसरा ये भी हम जानते हैं कि कंक्रीट और स्टील दोनों अलग अलग एलोंगेशन देती हैं एक ही पर्टिकुलर लोड वैल्यू पे। हाँ जी चाबी तो चाबी वहीं पे है, वहीं पे एनीवन। अरे वहीं है, वन सेकंड प्लीज। तो यहां पे इसका आंसर दे सकते हैं हम लोग कि स्ट्रेसेस इन ट्रांसफर फ्रॉम वन मेंबर टू अनदर मेंबर दैट कैन बी एंश्योर बाय द परफेक्ट बॉन्ड। यहां पे हम लोग बोल सकते हैं कि मेरे पास में स्टील और कंक्रीट जो होता है वो परफेक्ट बॉन्ड के अंदर होता है। यहां पे हम लोग बोल सकते हैं दैट इज स्टील एंड कंक्रीट, स्टील एंड कंक्रीट, कंक्रीट विल बी इन परफेक्ट बॉन्ड, विल बी इन परफेक्ट बॉन्ड। ठीक है ना, हम लोग ये बोलते हैं कि स्टील और कंक्रीट जो होता है वो किसमें होता है, परफेक्ट बॉन्ड के अंदर होता है और परफेक्ट बॉन्ड कैन बी एंश्योर बाय। सबसे पहले मैं बॉन्ड को डिफाइन कर देता हूं, बॉन्ड क्या होता है, बॉन्ड होता है तुम्हारे पास में दैट इज ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बॉन्ड तुम्हारे पास में। बॉन्ड होता है इफ एनी इफ टू मटेरियल पुट टूगेदर, जैसे अभी हम लोग आरसीसी और स्टील की बात कर रहे हैं, इफ टू मटेरियल put together and there is no relative movement, अगर दोनों के बीच में कोई भी relative movement नहीं होता है then both material will consider in perfect bond। दोनों material किसके अंदर consider किए जाएंगे, perfect bond के अंदर जो है वो consider किए जाएंगे। यानी कि कोई भी दो material को आप एक साथ रख रहे हो और दोनों के बीच में relative movement अगर नहीं हो रहा है तो perfect bond के अंदर माना जाएगा, यानी कि दोनों एक ही material की तरह behave करेंगे। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये तो चलो ठीक है मान लेते हैं, लेकिन ये हम इंश्योर कैसे करेंगे जबकि हमारे पास में दोनों मटेरियल का एलोंगेशन अलग अलग है, देन हाउ विल वी इंश्योर दैट कि बोथ इन दी परफेक्ट बॉन्ड। तो इसके लिए आईएस कोड ये कहता है, आईएस 456-2000 कोड ये कहता है कि अगर स्टील और कॉन्क्रीट को, यानी कि आप आरसीसी मेंबर को सिंगल यूनिट के अंदर मानना चाहते हैं या उसको एनालिसिस अगर करना चाहते हैं, देन आपको जो है परफेक्ट बॉन्ड की कंडीशन सेटिस्फाई करनी होगी और परफेक्ट बॉन्ड कैन बी एंश्योर बाय स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन, इट कैन बी एंश्योर बाय स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन। यानी कि परफेक्ट बॉन्ड जो एंश्योर किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है, स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन के द्वारा।
अब स्ट्रेंथ कॉम्पिटिबिलिटी कंडीशन क्या होती है, ये कंडीशन होती है दोस्तों, ये क्या कंडीशन होती है, इसको दिया जाता है, दैट इज ये क्या हो जाएगी, ये दिया जाता है, ये क्या बोलता है कि स्ट्रेन इन स्टील, सुनना ध्यान से, ये क्या होता है, स्ट्रेन इन स्टील इज इक्वल टू स्ट्रेन इन सराउंडिंग कॉन्क्रीट। आई एम गोइंग टू रिपीट माई स्टेटमेंट, स्ट्रेन इन स्टील इज इक्वल टू स्ट्रेन इन सराउंडिंग कॉन्क्रीट, यानी कि अगर मैं बोलता हूं ये तुम्हारे पास में स्टील है और यहां पे कंक्रीट लगा है, तो जिस एक्सटर्नल सरफेस ऑफ स्टील पे और जो इसकी कंक्रीट जो इसके जस्ट टच में हो रही है, दोनों के अंदर बराबर स्ट्रेन होगी। स्ट्रेन का मतलब बराबर एलोंगेशन होगा, इसका मतलब दोनों सिंगल मटेरियल में बिहेव करेंगे, हाँ या ना, तो दैट इज कॉल्ड द स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन। नाउ हियर आई कैन से स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन क्या होती है, स्ट्रेन इन इज इक्वल स्ट्रेन इन स्टील इज इक्वल टू स्ट्रेन इन स्टील इज इक्वल टू स्ट्रेन इन सराउंडिंग कॉन्क्रीट, स्ट्रेन इन सराउंडिंग कॉन्क्रीट, यानी कि तुम्हारे पास में ये अगर स्टील बार है तो इस स्टील बार के अंदर इसके आउटर सरफेस पे जो स्ट्रेन होगा वो बराबर होगा किसके, कॉन्क्रीट के। इसको बोला जा सकता है दैट इज एप्सिलॉन एस इज इक्वल टू एप्सिलॉन सी, एप्सिलॉन एस इज इक्वल टू एप्सिलॉन सी। अब मैं आपको यहां पे एक चीज क्लियर कर देता हूं परफेक्टली, स्ट्रेन कॉम्पिटिबिलिटी कंडीशन ऑलवेज सेटिस्फाई इन आरसीसी स्ट्रक्चर। जिस रूम में भी आप बैठे हो या कोई भी आप आरसीसी का स्ट्रक्चर देखते हो तो उसके अंदर ये कंडीशन मैंडेटरी है कि ये सेटिस्फाई होना जरूरी है। अगर ये सेटिस्फाई नहीं होता है, इसका मतलब स्टील और कंक्रीट दोनों अलग अलग मेटल की तरह बिहेव कर रहे हैं और कंक्रीट से स्टील में स्ट्रेसेस गई नहीं है। सुनना ध्यान से, यहां पे अगर मैं बोलता हूं कि भाई मेरे पास में कंक्रीट पे लोड लगा, कंक्रीट पे लोड लगने से स्टील में कंक्रीट में स्ट्रेस जनरेट हुआ, वो स्ट्रेसेस स्टील में गई, है ना भाई। यहाँ पे अगर हम देखें तो मेरे पास में लोड लगा कंक्रीट पे, कंक्रीट से स्टील में स्ट्रेसेस गई, फिर वापस कंक्रीट में आई और फिर वापस स्टील के अंदर गई। तो जब हम बोले कि भी हमारे पास में कंक्रीट और स्टील परफेक्ट बॉन्ड में ही नहीं है, यानी कि स्ट्रेन कॉम्पिटिबिलिटी कंडीशन को सेटिस्फाई ही नहीं कर रहे हैं, तब उस केस में स्टील का वहां होना और नहीं होना बराबर है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं, स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती हैं, देन ओनली वी कैन से कि भाई हमारे पास में आरसीसी मेंबर जो है वो डक्टाइल फेलियर देगा और पीसीसी मेंबर ब्रिटल फेलियर देगा। अगर ये सेटिस्फाई नहीं होती हैं, तो चाहे आप स्टील लगाओ या मत लगाओ, कंक्रीट ब्रिटल फेलियर ही देगा। आप जिस रूम में बैठे हैं, जो स्लेब आपके आई मीन जो बीम वगैरह लगे हुए हैं, ये सारे के अंदर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, और ये हो रही है तभी ही हम लोग आरसीसी कंपोनेंट को डिस्कस कर पा रहे हैं। ओके, कोई डाउट इसके अंदर, यस और नो? तो यहां पे ये मैंडेटरी होता है कि भाई हमारे पास में स्ट्रेन इन स्टील इक्वल टू स्ट्रेन इन सराउंडिंग कॉन्क्रीट बराबर होना चाहिए। हाँ जी, कोई डाउट हो बताइए इसके अंदर। हाँ जी, कोई पॉइंट डाउट हो तो बताइए इसमें किसी को भी। तो यहां पे हमने क्या देखा दोस्तों, यहां पे हमारे पास में पॉइंट ये आया कि भाई स्टील और कंक्रीट जो है परफेक्ट बॉन्ड के अंदर है। अब हम वापस यहाँ पे हैं, तो स्टील और कंक्रीट क्या है, यहाँ पे परफेक्ट बॉन्ड में है। परफेक्ट बॉन्ड का मतलब ये हो गया कि जब आप इस पे लोड अप्लाई करोगे तो ये टेंशन के अंदर स्टील लोड ले लेगा, कंप्रेशन के अंदर कंक्रीट लोड लेगा, कंक्रीट लोड लेगा। अब यहां पे आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और, ठीक है। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये दोनों अलग अलग डिफॉर्मेशन दें तो भी हम लोग इसको क्या मान के चलते हैं कि हमारे पास में जो है ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। अगर ये सेटिस्फाई हो रहा है, देन वी कैन एंश्योर दैट कि यहां पे ये दोनों एलोंगेशन बहुत लेस वेरिएबल में है, तभी हम लोग इसको ये मान पा रहे हैं, तभी हम इसको ये मान पा रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर तो बन गया।
नाउ अब हम यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कॉन्क्रीट से स्टील में जो स्ट्रेसेस गई हैं बाय इंश्योरिंग दैट स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन, कॉन्क्रीट से स्टील में स्ट्रेस गई, स्टील से वापस कॉन्क्रीट में आई, फिर कॉन्क्रीट से स्टील में स्ट्रेसेस गई, हाउ विल यू एंश्योर दैट, दैट कैन बी एंश्योर्ड बाय द स्ट्रेन कॉम्पेटिबिलिटी कंडीशन, यानी कि परफेक्ट बॉन्ड कंडीशन के द्वारा ये हम एंश्योर कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास में एक पॉइंट आता है, पॉइंट क्या आता है कि भाई जब हमने स्टील दिया है तो स्टील बाबू उठ गया। तो यहां पे अगर हम देखें तो क्या हो जाएगा, दैट इज कि हाँ नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा। तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं कि रेनफोर्समेंट जो होता है, रेनफोर्समेंट क्या करता है, रेनफोर्समेंट जो होता है वो क्या करता है, ये फेलियर नेचर को चेंज करता है, इट चेंज द फेलियर नेचर, इट चेंज द फेलियर नेचर ऑफ मेंबर, ये मेंबर के फेलियर नेचर को चेंज कर देता है। कैसे कैसे, तो यहां पे क्वेश्चन आता है हाउ, कैसे कर देता है। तो हम ये जानते हैं ये फेलियर नेचर को क्या कर देता है, चेंज कर देता है। कैसे चेंज करता है, तो हम ये जानते हैं, देखिए पीसीसी मेंबर जो होता है, आवाज आई है, पीसीसी मेंबर जो होता है वो मेंबर क्या फेलियर देता है, पीसीसी मेंबर फेलियर देता है, दैट इज द ब्रिटल फेलियर। ये कौन सा फेलियर देता है, ब्रिटल फेलियर, ठीक है ना। वहीं अगर हम पीसीसी मेंबर के अंदर अगर स्टील को रेनफोर्स कर देते हैं, यानी कि अगर हमने रेनफोर्समेंट प्रोवाइड कर दिया, अगर हमने रेनफोर्समेंट अगर प्रोवाइड कर दिया तो मेरे पास में आरसीसी जो मेंबर बनेगा, आरसीसी मेंबर जो बनेगा वो मेंबर क्या देगा, वो मेंबर फेल देगा, डक्टाइल फेलियर, डक्टाइल फेलियर, ठीक है ना। यानी कि इसने क्या करा, रेनफोर्समेंट ने क्या किया, ब्रिटल फेलियर को किसमें चेंज कर दिया, डक्टाइल फेलियर में चेंज कर दिया। चेंज किसने किया, रेनफोर्समेंट ने किया, राइट। तो यहां पे पॉइंट ये आ जाता है कि भाई हमने जब रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं तो प्रोवाइड करने से मटेरियल का जो फेलियर नेचर होता है वो चेंज हो जाता है, डक्टाइल फेलियर टू द ब्रिटल फेलियर टू द डक्टाइल फेलियर। अब यहां पे क्वेश्चन और दिमाग में आता है, वो क्वेश्चन ये है कि सर पीसीसी ब्रिटल फेलियर देता है, समझ में आता है, देखिएगा पीसीसी ब्रिटल फेलियर देता है, समझ में आता है, क्योंकि पूरा का पूरा एक होमोजेनियस सेक्शन है और वो फेलियर दे रहा है, दैट्स ओके। बट आरसीसी मेंबर डक्टाइल फेलियर दे रहा है ये समझ में नहीं आया। कारण ये है कि आरसीसी के अंदर देखो पीसीसी मेंबर ब्रिटल फेलियर देता है, समझ में आता है, क्यों, क्योंकि भाई मेरे पास में पूरा का पूरा सेक्शन कॉन्क्रीट का बना हुआ है। दूसरा क्वेश्चन अगर हम देखें आरसीसी मेंबर के अंदर, तो आरसीसी मेंबर के अंदर अगर हम देखें तो भाई इसके अंदर मेरे पास में क्या हो रहा है, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे रेनफोर्समेंट दे रहा है, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे रेनफोर्समेंट है, ये हमने रेनफोर्समेंट दे दिया और यहाँ पे हमने न्यूट्रल एक्सिस दे दिया। तो सर यहाँ पे क्वेश्चन दिमाग के अंदर आता है वो ये है कि भाई सर न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर तो कॉन्क्रीट कंप्रेशन में है,
और कंक्रीट जो है बेंडिंग कंप्रेशन ले रही है, और टेंशन जो ले रहा है वो स्टील ले रहा है। तो यहां पे डक्टाइल फेलियर देने का मतलब क्या है, कौन फेलियर दे रहा है डक्टाइल, यहां पे डक्टाइल फेलियर देने का मतलब क्या है। तो क्वेश्चन ये आता है कि डक्टाइल फेलियर दे कौन रहा है, स्टील दे रहा है या कॉन्क्रीट दे रहा है। ऐसा क्वेश्चन इसलिए है कि अगर स्टील डक्टाइल फेलियर दे रहा है देन व्हाट अबाउट द बिहेवियर ऑफ द कॉन्क्रीट दैट इज पार्ट ऑफ द कंप्रेशन। आर यू गेटिंग माई पॉइंट ऑल ऑफ यू, कि भाई बेंडिंग कंप्रेशन में कंक्रीट जो है वो लोड ले रहा है, टेंशन के अंदर स्टील लोड ले रहा है। आपने लिखा डक्टाइल फेलियर, इसका मतलब ये हुआ कि आपने आरसीसी के अंदर स्टील को पहले फेल माना है, इसका मतलब ये हुआ कि स्टील कंक्रीट से पहले फेल हो रही है। कैन यू प्लीज जस्टिफाई इट, एनी वन ऑफ यू? हालांकि मैं जानता हूं क्वेश्चन पूछने से क्लास में वर्कआउट हो जाता है, बट क्या करें, दैट्स सब्जेक्ट ही कुछ ऐसा है जो इंटरेक्शन के द्वारा ही सीखा जा सकता है। सो एनीवन आंसर प्लीज, हाँ जी क्या होगा? एनीवन प्लीज, क्वेश्चन ये है कि सर आपने आरसीसी के अंदर डक्टाइल फेलियर दिया है, इसका मतलब आपने स्टील को कंक्रीट से पहले फेल माना है, इसका मतलब कंक्रीट बाद में फेल होगा, स्टील पहले फेल होगा, राइट? एनीवन कैन जस्टिफाई इट, कैसे? और आरसीसी का डक्टाइल फेलियर का मतलब क्या, एनीवन ऑफ यू? I knew already you have gone through this subject either on college or on any YouTube channel also, and you have studied very well. So anyone please answer it. आंसर दीजिए दोस्तों, ये भी इंट्रोडक्शन चल रहा है। जरा सोचिए कि जब ये सब्जेक्ट कंप्लीट प्लेस में आएगा, जब हम इन सारी चीजों का यूज करेंगे, चाहे वो सीयर में हो या एनालिसिस ऑफ सिंगली डब्ल्यू और टी बीम हो, देन ये सारी चीजें आगे वहां यूज होती हैं। हाँ जी कोई भी आंसर, हाँ जी विशाल, एनीवन? आई एम वेटिंग। Anyone please? शायद आंसर नहीं दे रहे हैं। तो यहां पे हम बात करते हैं, देखो यहां पे हमने जो फेलियर, मैं क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूं, सुनिएगा ध्यान से। पीसीसी मेंबर जो होता है वो ब्रिटल फेलियर देता है, दैट्स ओके, बिकॉज देयर इज ओनली कॉन्क्रीट, और वी कैन से कॉन्क्रीट जो होता है वो सडन फेलियर देता है विदाउट एनी गिविंग प्रायर इंडिकेशन या एलोंगेशन, दैट्स ओके बिकॉज वो उसका नेचर है। लेकिन जब हम आरसीसी मेंबर के अंदर आते हैं, जिसके अंदर हम ये बोलते हैं कि भाई हमारे पास में जो स्टील होता है वो पूरा का पूरा टेंशन लेता है, और कंक्रीट जो होता है वो कंप्रेशन लेता है। नाउ अब हमारे पास में पॉइंट ये आता है, देखो क्या होता है कि जब हमने स्टील सॉरी कॉन्क्रीट को लेकर हम बात करते हैं, तो कंक्रीट की जो स्ट्रेसेस ली जाती है वो स्ट्रेसेस ली जाती है पीक स्ट्रेस तक, यानी कि एफसीके तक। और जब हम स्टील की बात करते हैं तो स्टील के अंदर जो स्ट्रेसेस ली जाती है वो ली जाती है एफआई तक ओनली, ना कि एफयू तक। यानी कि हम लोग स्टील में जो स्ट्रेसेस कंसिडर करते हैं वो कंसिडर कर रहे हैं यील्ड स्ट्रेस तक ओनली। नाउ इट इज मोर पॉसिबिलिटी दैट व्हेन यू अप्लाई द लोड ऑन द बीम then there is more chances that the steel has reached yield before then the concrete has reached its full compressive strength. Means
कंक्रीट की अपनी मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पहुंचने से पहले देर इज मोर पॉसिबिलिटी दैट स्टील हैज यील्ड. इफ सच कंडीशन अकर इन द बी मेंबर देन वी कैन से द स्टील फेल फर्स्ट देन द कंक्रीट बिकॉज ओवर एनफोर्स सेक्शन जनरली वी आर नॉट डिजाइनिंग इन LSM. सो वी कैन से कि स्टील पहले जो होता है वो तुम्हारे पास यील्डिंग तक पहुंचता है. स्टील पहले यील्डिंग तक पहुंच रहा है, इट मींस स्टील फेलियर पहले हो रहा है. और स्टील का फेलियर नेचर होता है डक्टाइल, किसके कंपैरिजन में? कंक्रीट के कंपैरिजन में. तो यहां पे तुम्हें जो स्टील ने फेलियर नेचर दिया है वो डक्टाइल फेलियर नेचर दिया है, किसके रेस्पेक्ट में? कॉन्क्रीट के रेस्पेक्ट में, कॉन्क्रीट के रेस्पेक्ट में. तो यह आई कैन से RCC के अंदर जो डक्टाइल फेलियर दिया जा रहा है वो स्टील का दिया जा रहा है. क्यों दिया जा रहा है? बिकॉज स्टील हैज रीच द यील्ड देन द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ हैज रीच इट्स अल्टीमेट स्ट्रेंथ. सो दैट्स वाई वी कैन से द RCC फेलियर इज गिव द डक्टाइल फेलियर. एनीवन कोई डाउट हो तो बताओ इसके अंदर, ठीक है ना? तो ये हो जाएगा. इसका मतलब रेनफोर्समेंट ने क्या किया, इसका फेलियर नेचर चेंज कर दिया ब्रिटल टू डक्टाइल फेलियर. ब्रिटल फेलियर दिया जाता है PCC के अंदर एंड डक्टाइल फेलियर दिया जाता है RCC के अंदर, जहां पे रेनफोर्समेंट यील्ड फर्स्ट देन द कॉन्क्रीट. ओके चलिए, सो दैट इज द वन. नाउ अब यहां पे ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं स्टील इज ए काइंड ऑफ द रेनफोर्समेंट. स्टील इज ए काइंड ऑफ द रेनफोर्समेंट, ना कि रेनफोर्समेंट इज ए काइंड ऑफ द स्टील. तो ये आपको वाइस वर्सा में ध्यान रखना है, है ना? चलिए नेक्स्ट हो जाता है. अब यहां पे अगर हम देखें तो भाई हमने स्टील जो लगाना है वो एज ए रेनफोर्समेंट के तौर पे लगाना है. तो पॉइंट ये आता है कि भाई जो हम बार का डाया जो यूज करने वाले हैं वो डाया किस कोड के द्वारा दिया जा रहा है, कौन कौन सा डाया अवेलेबल है मार्केट के अंदर. तो यहां पे हम रेनफोर्समेंट के बारे में अगर देखें, रेनफोर्समेंट के बारे में अगर देखा जाए तो रेनफोर्समेंट जो दिया जाता है वो दिया जाता है दैट इज एस पर IS 1786 कोड के द्वारा, जिसके अंदर नॉमिनल डाया जो अवेलेबल रहता है वो हो जाएगा दैट इज नॉमिनल डाया जो अवेलेबल रहता है, जिसको हम लोग फाइव से डिनोट करते हैं, ये हो जाएगा 5, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 22, 25, 28, 32 एंड सो ऑन. दीज डायाज आर अवेलेबल इन द मार्केट. अगर आप 7 mm का या 9 mm का डाया लेके डिजाइन कर रहे हैं तो एग्जामिनर को साफ साफ पता लग जाएगा इसको ओनली किताबी ज्ञान है, बाकी कोई ज्ञान नहीं है, ठीक है ना? चार्ज लगा दी, राइट, दैट इज द वन. नाउ अब यहां पे स्टील को जो डिनोट किया जाता है वो डिनोट किया जाता है दैट इज जैसे मान लीजिए Fe 415. तो यहां पे 415 जो होता है वो तुम्हारे पास में हो जाएगा दैट इज द करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ. दैट इज द करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ. और करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ जो होता है, निकाल लगा दो, करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ जो होता है इट इज करेस्पॉन्डिंग टू द इट इज करेस्पॉन्डिंग टू द यील्ड स्ट्रेस. ये किसके करेस्पॉन्डिंग होगा? ये होगा तुम्हारे पास में यील्ड स्ट्रेस के करेस्पॉन्डिंग, राइट? तो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ इज करेस्पॉन्डिंग टू द यील्ड स्ट्रेस. यानी कि अगर आप एक बार टेस्ट करते हो और लेबोरेटरी के अंदर आप टेस्ट कर रहे हो और आपका रिजल्ट अगर Fe 415 आता है, एक बार आपने टेस्ट किया तो 415 वहां पे यील्ड स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करेगा. अगर आप सैंपल टेस्ट करते हो, मतलब आपने जो है वो 3 या 3 से ज्यादा बार टेस्ट कर रहे हो और उसका सिंगल आंसर दे रहे हो तो वो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कहलाया जाएगा. सिंगल स्पेसिमेन और सिंगल बार की जो स्ट्रेंथ होती है वो तुम्हारा यील्ड स्ट्रेंथ होगा, सैंपल का जो स्ट्रेंथ होगा वो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ दिया जाएगा, ठीक है ना? नाउ द नेक्स्ट पार्ट.
अब हम देखें टाइप ऑफ एनफोर्समेंट के अंदर, तो मेरे पास में जो है वो पांच तरह का बार होता है, जिसके अंदर माइल्ड स्टील, मीडियम स्टील, सीटीडी, एचवाईएसडी और टीएमटी, देयर आर फाइव काइंड ऑफ द बार। तो मेरे यहां पे अगर हम देखें तो पहला हो जाएगा, दैट इज फर्स्ट हो जाएगा माइल्ड स्टील, पहला हो जाएगा दैट इज द माइल्ड स्टील, जो हम लोग जनरली रिप्रेजेंट करते हैं एफई 250 के द्वारा, और मीडियम स्टील, और मीडियम स्टील, और मीडियम स्टील। तो मीडियम स्टील जो दिया जाता है वो दिया जाता है एफई 350 के द्वारा। ये दोनों ही जो होते हैं दोस्तों, ये बनाए जाते हैं एज पर आईएस, ये दोनों बनाए जाते हैं, दैट इज ये हो जाएगा एज पर आईएस, आईएस 432 पार्ट 1 ईएससी के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है कि माइल्ड स्टील जो मैन्युफैक्चर होता है या इसकी डिटेलिंग जो होती है किस कोड के द्वारा दी जाती है, वो दी जाती है एज पर आईएस 432 पार्ट 1 के द्वारा। अब इन दोनों की अगर प्रॉपर्टी देखें तो इनमें ज्यादा डक्टाइल होते हैं, मोर डक्टाइल, ये बहुत ज्यादा डक्टाइल होते हैं, स्ट्रेंथ लेस होती है, स्ट्रेंथ लेस होती है। तो जब स्ट्रेंथ लेस है, स्ट्रेंथ अगर लेस है तो कैन नॉट यूज अंडर, कैन नॉट यूज अंडर हैवी लोड, अंडर हैवी लोड, हैवी लोड के अंडर में इसको यूज नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। तो ये पॉइंट हो जाएगा इसके अंदर, दैट इज द वन। चलिए ना, दूसरा हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा एच वाई एस डी एंड टीएमटी बार, दूसरा हो जाएगा तुम्हारे पास में दिस वन एच वाई एस डी हाई यील्ड स्ट्रेंथ डिफॉर्म बार, हाई यील्ड स्ट्रेंथ डिफॉर्म बार, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं एच वाई एस डी बार के द्वारा। देन हो जाएगा कोल्ड ट्विस्टेड डिफॉर्म बार, कोल्ड ट्विस्टेड डिफॉर्म बार, जो डिनोट किया जाता है सीटीडी के द्वारा, सीटीडी बार के द्वारा। तो यहां पे देखें तो भाई मेरे पास में ये जो बार दिया जाता है वो दिया जाता है एज पर आईएस 1786 कोड के द्वारा, 1786 कोड के द्वारा दिया जाता है। इसके अंदर देखा जाए तो इनका स्ट्रेंथ ज्यादा होता है, स्ट्रेंथ मोर, डक्टिलिटी लेस, डक्टाइल लेस। तो जब इसका डक्टाइल लेस है तब उस केस हम ये बोल सकते हैं कैन नॉट यूज अंडर, कैन नॉट यूज अंडर अर्थक्वेक रेजिस्टिंग स्ट्रक्चर, अर्थक्वेक रेजिस्टिंग स्ट्रक्चर, इसको अर्थक्वेक रेजिस्टिंग स्ट्रक्चर में यूज नहीं कर सकते बिकॉज ये लेस डक्टाइल है, ठीक है ना। नाउ अब यहां पे एक चीज बता देता हूं, अगर क्वेश्चन के अंदर मान लीजिए सिंपल एच वाई एस डी स्टील लिखा आ रहा है तब तुम्हारे पास जो ग्रेड ऑफ स्टील स्टार्ट होगा वो एफई 415 से स्टार्ट होगा, ये आप ध्यान रखिएगा। मिनिमम हाई एच वाई एस डी स्टील जो होता है वो हो जाएगा तुम्हारे पास में एफई 415, ठीक है। इन दोनों की अगर हम प्रॉपर्टी देखें तो भाई मेरे पास में ये भी कोरोजिव मटेरियल होता है, इट इज कोरोजिव मटेरियल, इट इज कोरोजिव मटेरियल, आल्सो इट इज कोरोजिव मटेरियल, दोनों का ड्रॉबैक है ये, इट इज कोरोजिव मटेरियल एंड दिस इज आल्सो द कोरोजिव मटेरियल, दोनों कोरोजिव मटेरियल होता है। नाउ तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, तीसरा होता है बार जो दोनों के ड्रॉबैक को कवर करता है। दोनों का ड्रॉबैक क्या, माइल्ड स्टील ज्यादा डक्टाइल है, स्ट्रेंथ कम है, एच वाई स्टील स्ट्रेंथ ज्यादा है, डक्टाइल कम है। यानी कि अगर मुझे किसी बार के अंदर स्ट्रेंथ भी ज्यादा चाहिए, डक्टिलिटी भी ज्यादा चाहिए और कोरोजन भी नहीं होना चाहिए, तब उस टेस्ट के अंदर हमारे पास में जो बार होता है वो हो जाएगा टीएमटी बार, थर्मो मैकेनिकली ट्रीटेड बार,
thermo mechanically treated bar, that is the TMT bar, that is the TMT bar. और थर्मो मैकेनिकली ट्रीटेड बार जो होता है दोस्तों, ये बार जो दिया जाता है वो तुम्हारे पास में कुछ ऐसे हो जाएगा. नाउ लुक एट दिस, दैट इज द वन. और इसके ऊपर एक जो है वो कुछ ऐसे एक कोर होती है आउटर साइड, दैट इज द वन. दिस इज द वन. तो यहां पे अगर देखा जाए सबसे पहले तो ये जो येलो कलर का किया गया है डॉटेड लाइन, ये तुम्हारे पास में हो जाएगा एंटी कोरोजिव कोटिंग. एंटी कोरोजिव कोटिंग यानी कि कोरोजन नहीं होगा, ठीक है. दूसरा अगर हम देखें तो ये जो बाहर वाला लेयर है इसको बोला जाता है मल्टेंस्टिक रिम, MARTENSTIC, मल्टेंस्टिक रिम. ये आपको जो है वो क्या प्रोवाइड करता है, हाई स्ट्रेंथ टफ, ये आपको प्रोवाइड करता है. इट इज प्रोवाइड हाई स्ट्रेंथ या आपको हाई स्ट्रेंथ टफनेस आपको जो है वो प्रोवाइड करता है, ठीक है. दूसरा हो जाएगा इनर रिम जो होता है, इनर कोर जो होता है, दैट इज इनर कोर जो होता है वो क्या करता है, इसका नाम होता है दैट इज सॉफ्ट फेराइट पेरलाइट, सॉफ्ट फेराइट पेरलाइट कोर. दूसरा ये हो जाएगा तुम्हारे पास में दैट इज ये आपको डक्टिलिटी प्रोवाइड करता है, प्रोवाइड डक्टिलिटी, ठीक है ना, ये आपको डक्टिलिटी प्रोवाइड करता है. इट मीन्स तुम्हारे पास में एक ही बार जो है दोस्तों, एक ही बार जो तुम्हें डक्टिलिटी भी दे रहा है और हाई स्ट्रेंथ भी दे रहा है और कोरोजिव रेजिस्टेंस मटेरियल भी है. इसका मतलब ये हुआ कि इस रेनफोर्समेंट को आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, लाइक अर्थक्वेक रेजिस्टिंग स्ट्रक्चर में मेनली इसको यूज किया जाता है, ठीक है ना. तो ये हो जाएगा इट हैव हाई स्ट्रेंथ it have high strength as well as high ductility. So now it can be used under earthquake resisting structure. ये जो होता है वो earthquake resisting structure में इसको यूज किया जाता है, ठीक है जी. So this is all about the reinforcement. Now नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, अब यहां पे अगर हम देखें दोस्तों तो देखिए क्या होता है, तुम्हारे पास डिफरेंट कर्व जो बनते हैं वो क्या क्या बनेगा, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व जो बनता है वो बनेगा कुछ ऐसे. That is for mild steel, Fe 250 mild steel.
एंड इसके अंदर आपको एफ आई पॉइंट जो है वो ये मिल जाता है एग्जैक्टली यहाँ पे, दिस इज द एफ आई पॉइंट एंड दैट इज द एफ ई ओ पॉइंट। सिमिलरली अगर आपको सी टी डी बार के लिए लिखना है या एच वाई एस डी स्टील के लिए लिखना है तो ये क्या होगा, दैट इज द वन That is the one। तो यहां पे आपको एफ आई अचीव करने के लिए क्या करना होगा, एक ऑफसेट मेथड लेना होता है और उस ऑफसेट का हो जाएगा पॉइंट दैट इज द 0.002 और इस पॉइंट पे आपको मिलेगा दैट इज द एफ आई पॉइंट, दैट इज द एफ आई पॉइंट एंड ये पॉइंट होता है इसका एफ यू, दैट इज एफ यू और ये हो जाएगा एफ ई 415 का स्टील, एच वाई एच डी स्टील, एच वाई एच डी स्टील, ठीक है। सो दैट इज द वन। नाउ अब अगर इसमें हम देखें दोस्तों तो मेरे पास में क्या होता है कि सारी स्टील के लिए तुम्हारे पास चाहे वो माइल्ड स्टील हो या एच वाई एच डी स्टील हो उसके लिए ई का वैल्यू सेम रहता है। तो यहां पे नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा फॉर ऑल ग्रेड ऑफ स्टील, फॉर ऑल ग्रेड ऑफ स्टील, ग्रेड ऑफ स्टील यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, यंग्स मॉडुलस ऑफ elasticity is same, that is ES is equal to 2 into 10 raised to the power 5 MPa, 2 into 10 raised to the power 5 MPa or 200 gigapascal, 200 gigapascal, ठीक है। Now next point हो जाएगा percentage elongation, परसेंटेज एलोंगेशन जो दिया जाता है वो दिया जाएगा तुम्हें, पहला हो जाएगा फॉर माइल्ड स्टील, फॉर माइल्ड स्टील यानी कि एफ ई 250 के लिए ये दिया जाएगा 23%, एच वाई एस डी स्टील एफ ई 415 के लिए अगर आप वैल्यू देखते हो परसेंटेज एलोंगेशन तो ये दिया जाता है तुम्हें दैट इज 14.5%, एफ ई 500 के लिए आपको दिया जाएगा दैट इज 12.5%, 12.5% दैट इज द वन, ठीक है ना। तो ये दिया जाएगा तुम्हें कुछ ऐसे, राइट। अब थोड़ा सा अगर हम देखें तो नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, अगर मैं यहां पे ग्राफ बना देता हूं जो पॉइंट एक्सप्लेन करना उसी के लिए ग्राफ को जूम करके बनाया, बाकी से हमें कोई मतलब नहीं है खैर। तो यहां पे अगर हम देखें तो दैट इज द सी डैश अपर यील्ड पॉइंट, ये हो जाएगा तुम्हारे पास में दैट इज अपर यील्ड पॉइंट, दिस इज द अपर यील्ड पॉइंट एंड ये हो जाएगा दैट इज द सी पॉइंट लोअर यील्ड पॉइंट, लोअर यील्ड पॉइंट एंड ये कहलाता है प्लास्टिक यील्डिंग जोन, ये कहलाता है प्लास्टिक यील्डिंग जोन, और यील्ड प्लेटो, और यील्ड प्लेटो, यील्ड प्लेटू, ठीक है। तो यहां पे अगर हम देखें तो मेरे पास में ये जो यील्ड प्लेटू होता है इट कैन बी अवॉइडेड बाय, यील्ड प्लेटू कैन बी अवॉइडेड बाय, यील्ड प्लेटू कैन बी अवॉइडेड बाय, अवॉइडेड बाय कोल्ड वर्किंग प्रोसेस, कोल्ड वर्किंग, yield plateau can be avoided by cold working process and the
upper yield point can be eliminated by quenching process. Can be eliminated by can be avoided by quenching process and yield plateau can be avoided by the cold working process. ये ESE के अंदर भी आ रखा है और SSC JEE वगैरह में और AN में कई बार पूछा गया है. सो ये दोनों ध्यान रखिएगा, ठीक है ना. तो yield plateau can be avoided by the cold working process and the upper yield point can be eliminated by the quenching process. Don't mix it, ये दोनों different है, ठीक है ना. So before moving the next part, so this is all about me, myself Babulal Jangid, and I am faculty for GATE and ESE. Completed my M.Tech from IIT Madras in structure. Generally, I am dealing the complete structure papers. To understand the concept in more better way, then join the academy using the code BL10. You will get the 10% discount. There is the two way to join an academy. One is part of the plus, there is the daily live class, crash course, weekly test and doubt solving session. And the detail of iconic batch you have seen in the video that is in the beginning of this class. And in iconic part, you will be under the guidance of the academy team. There are two ways to join an academy. One is part of the plus. The fees of the plus, that is 12 month ke liye aapko itna pay karna hoga, 24 month ke liye aapko, that is the pay. After using the code, that is the BL10. And this is the iconic. Iconic ke andar bhi aapko 24 month ka plan select karna hai. This is the Unacademy profile link. Follow it. You will get the message for the special class time. And this is the Telegram link where you can download the classroom notes which will be right in the class. And these are some YouTube channels. Like it, subscribe it, and don't forget to click on the ring bell. Also share with your friends. Okay, dosto. Chali. So we'll meet today evening. That is 8 p.m. on the special class. In which we will be discussed about the PYQ of the structural analysis. Thank you.